कुछ बुरा खाना बनाने वाले भिंडी को भून देते हैं। ज्यादा आगे बढ़ोगे तो सुबह निकलता भी नहीं, इतना काला कर देते हैं। अब भिंडी खिला रहा, पापड़ खिला रहा है, इसमें एक उसका जो लिसलिसापन रहेगा ना, बहुत सही लगेगा। सिर्फ घमंड और कीड़े मारने की बात है, बाकी न्यूट्रिशन तुम ले जाओ घर। तो अच्छा खाना वो होता है जिसका कम से कम शहीद हो गया गोभी बेचारा, स्वाद ही नहीं मिला। समझ रहे हो? समझ रहे हैं। उसका स्वाद आना चाहिए। हाँ।